और भाई इसका कलर देखो आप, कितना प्यारा है ना। कहाँ जा रहा अब्दुल? आयान पकड़ पकड़, गया गया गया। यहाँ छोड़ दे अब्दुल, यहाँ छोड़ दे। गाइस इसको ना अभी भूख लग रही है तो यहाँ दूध लेने के लिए गया है ना। दूध पिएगा ना भाई? ला छोड़ दे अब्दुल, आजा ले ले। इसको ना भाई भूख लग रही थी, ये देखो अभी दूध पी रहा है आराम से।